हमारे पास जैगवार XGL 2014 मॉडल आया हुआ है, डीजल है। इसमें क्या है कि सस्पेंशन की आवाज़ है इसमें बहुत ज़्यादा ना, खटर पटर खटर पटर खटर पटर ऐसी आवाज़ आ रही है। तो मैं इसके सारे सस्पेंशन खुलवा रहा हूँ। आइए आप यहाँ से देख सकते हैं, पास में लाओ, ये देख सकते हो मैं इसके सारे सस्पेंशन खुलवा रहा हूँ और सेम उस तरफ से भी खुलवा रहा हूँ। इधर से भी सस्पेंशन खुलवा रहा हूँ। इसमें जो खटर पटर की आवाज़ है, ये मैं बॉन्ड खोलता हूँ इसका। तो इसके सॉकर चेंज करते हैं और सारा सस्पेंशन के जितने भी बुस्किट होते हैं सारे चेंज करते हैं। किधर जा रहे हो? ये देखो इसमें ना ये काफ़ी ज़्यादा प्ले हो रखी है, मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ। और इसकी भी देखो ये टूट रखी है और सेम प्रॉब्लम ये बुश देखो यहाँ से टूटा हुआ है। ये पास में लाके दिखाओ, क्लियर दिखाओ। तो ये सारे सस्पेंशन में इसके सारे बुश चेंज करता हूँ। इसके न्यू चिमटे लेके आए हैं दोनों, जो दोनों ख़राब थे, न्यू चिमटे हैं। और ये जो इसके बुस्किट हैं, बाकी बुस्किट चेंज करते हैं आगे के सारे दोनों तरफ के, और बाकी फिट करते हैं। सॉकर हमने फिट कर ही दिया है, देख सकते हैं। बाकी फिट करते, फिटिंग चल रही है, आप देख सकते हैं। हमारे साथ रंजीत भाई काम कर रहे हैं। जैगवार XGL है, इसके हमने दोनों तरफ के भी सॉकर चेंज कर दिए हैं, आप देख सकते हो। न्यू डाले हमने सॉकर, ब्रांड न्यू चेंज कर रहे हैं, फिटिंग चल रही है अभी। और सेम इस तरफ का भी हमने इसकी कर दिया है कंप्लीट सस्पेंशन चेंज, ऑल ओवर सस्पेंशन चेंज करा है। इसके सारे बुस्किट चेंज करें हैं, चिमटे विमटे सारे चेंज करें हैं और दोनों सॉकर चेंज करें आगे फ्रंट का सारा सस्पेंशन। आइए अब इसकी टेस्ट ड्राइव लेते हैं। गाड़ी हो गई तैयार, सस्पेंशन में सारा चेंज कर दिया। अब गाड़ी को करते हैं स्टार्ट और लेते हैं इसकी टेस्ट ड्राइव। इसको ऊपर आ रहा है, पार्किंग से न्यूट्रल में डालते हैं। अब देखते हैं आवाज़ आती नहीं आती। सस्पेंशन में कोई भी आवाज़ नहीं है। हम ऑफ रोड पे आ रखे हैं, यहाँ पे कोई सी भी आवाज़ नहीं है। सस्पेंशन में बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। ब्रेकर आया, ब्रेकर पे देखते हैं, ब्रेकर पे भी किसी प्रकार का कोई साउंड नहीं है, बढ़िया चल रही है गाड़ी। गाड़ी एकदम स्मूथ चल रही है, गाड़ी में किसी भी तरह की आवाज़ नहीं आ रही है, एकदम चलाने में भी एकदम मलाई जैसी चल रही है, बढ़िया। तो फिर करते हैं इस गाड़ी को कस्टमर को डिलीवर और मिलते हैं इसकी नेक्स्ट वीडियो में।